हेलो फ्रेंड्स, क्या आप लोग जानते हैं कि जब आप छींकते हो तो लोग आपको हमेशा कहते होंगे ब्लेस यू। यस, व्हेन यू स्नीज पीपल से ब्लेस यू। ऐसा क्यों कहते हैं लोग? जी हाँ, इसका आंसर मैं आपको बस बताने वाला हूँ। फ्रेंड्स, ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि जब आप छींकते हो, व्हेन यू स्नीज, जो आपका हर्ट होता है वो कुछ मिली सेकेंड्स के लिए स्टॉप हो जाता है। जी हाँ, जब आप स्नीज करते हो, छींकते हो, तब आपका हर्ट जो होता है वो कुछ मिली सेकेंड्स के लिए स्टॉप हो जाता है। इसलिए हम कहते हैं ब्लेस यू। सो फ्रेंड्स, कैसी लगा आपको ये इंटरेस्टिंग फैक्ट्स? ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स को जानने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। थैंक यू सो मच।